हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि छोटी बच्ची को जो न्यूबॉर्न है उसको कैसे बर्प कराना है आफ्टर फीडिंग। तो हर एक न्यू मदर को जानना है कि बच्चा को फीडिंग कराने के बाद बर्पिंग कराना बहुत ज़रूरी है। जब हम लोग बच्चा को फीड करता है तो बच्चा का पेट में हवा भी दूध के साथ घुस जाता है। तो वो हवा उसको मतलब बच्चा का पेट में गैस फॉर्म करता है और इंडाइजेस्ट करता है। तो बच्चा को बर्पिंग कराना क्यों ज़रूरी है, इसका कारण है बच्चा का जो गैस है उसको गैस को दूर करने के लिए और उसने जो खाना खाया है, जो दूध पिया है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए। तो गाइस, ये मेरा बेबी मेरे साथ में है। वो सो गई है। अभी जस्ट मैंने उसको फिट करा के बर्प करा के वो सो गई है। तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ टू स्टेप्स कि बच्चा को कैसे बर्पिंग कराना है। तो पहला स्टेप है, पहले आपको इस तरीके से बैठना है। आप चाहे बेड में बैठिए या चाहे चेयर पे। आपको बच्चा को कुछ इस तरीके से रखना है। बच्चा को बेटू। तो फ्रेंड्स, आप लोग को ये याद रखना है, जब आप वर्क कराएंगे आपको ये पोजीशन में आपको ये 2 फिंगर्स जो है, 2 फिंगर्स बेबी का चेस्ट में नहीं, बेबी का चिन पे ऐसे करके सपोर्ट कराना है उसको, नेक को। और ये जो 3 फिंगर्स है आपको, ये 1 फिंगर जो होता है मिडिल फिंगर, ये बॉडी को सपोर्ट करेगा, और ये टू फिंगर्स है अंडर आर्म्स में। कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। बेटू, ये सो गई है। तो देखिए, कुछ इस तरीके से आपको रखना है। उसके बाद में इसका पीठ को थोड़ा सीधा करके आपको बर्प कराना है। आपको डैप डैप करना है इधर में। आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बच्चा का ये चेस्ट का बैक पे नहीं, आपको ये जो स्टोमक है उसके पीछे, ठीक पीछे आपको डैप करना है इस तरीके से। तो आप इस तरीके से आप बच्चा को डैप करने से क्या होता है, बच्चा बर्प करता है। तो अगर बच्चा फिर भी आपने 2 मिनट तक ये किया फिर भी वो बर्प नहीं करता है, तो आप एक बार बच्चा को इस तरीके से आप 2 बार जैसा लिफ्ट कीजिए, वो खुद बर्प करेगा। क्योंकि मैं ऐसे करती हूँ काफ़ी समय तक डैप करने के बाद भी वो जब बर्प नहीं करती तो मैं वैसे करती हूँ। और अगला स्टेप है कि आपको बच्चा को शोल्डर पे रखना है। शोल्डर पे रख के आपको टैपिंग करना है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि पहले मैंने इधर एक डैप किया, फिर ऐसा करना है। अब शोल्डर में रख, जब आप बच्चा को बर्पिंग कराते हैं आपको ये ध्यान रखना है कि बच्चे का सिर जो है, ये चिन जो है इधर में सीधा होना चाहिए, ऐसे करके नहीं। इसका हेड का पोजीशन को ऐसे नहीं रखना है। कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। बेटा यहाँ सो गई है, तो इस तरीके से इसका पाँव को आप आराम से रिलैक्स कराइए। तो और ये आपको पेट में प्रेशर नहीं देना है। ये हेड को ऐसा करके रखना है सीधा, और फिर टैप करने के आगे पहले 2 बार जैसा कीजिए, फिर आपको टैप करना है। आपको ये ध्यान में रखना है इधर भी कि आपको ये चेस्ट के ठीक पीछे नहीं करना है, क्योंकि इधर में करने से, हम लोग ऐसा करने से क्या होता है, बच्चा का जो इंटरनल ऑर्गन्स है उसमें प्रेशर होता है, तो आपको ये हार्मफुल है, तो हार्म होता है बच्चा को। तो आप ठीक पेट के पीछे ये जो बैक है इसका बिलो आपको सेटअप कराना है। तो ऐसा करने से क्या होता है, बच्चा बर्प करता है। तो गाइस, ये था आज का वीडियो कि मैंने आपको 2 तरीका सिखाया है कि बच्चा को कैसे बर्पिंग कराना है और बच्चा को बर्पिंग कराना क्यों ज़रूरी है। तो गाइस, आप मेरा वीडियो को अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए। अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।